दोस्तों, बेलपत्र का इस्तेमाल आमतौर पर पूजा पाठ में किया जाता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाने का विशेष महत्व है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बेलपत्र हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है? जी हां, बेलपत्र औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इसमें विटामिन ए, विटामिन B8, विटामिन B6, विटामिन सी, कैल्शियम और फाइबर जैसे कई पोषक तत्व भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं, जो सेहत को कई लाभ पहुंचाते हैं। आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल कई बीमारियों का इलाज करने के लिए सदियों से किया जा रहा है। नियमित रूप से सुबह खाली पेट इसका सेवन करने से शरीर की कई समस्याएं दूर हो सकती हैं। यह इम्यूनिटी बूस्ट करने से लेकर डायबिटीज को कंट्रोल रखने में फायदेमंद साबित हो सकता है। बेल का प्रयोग कई तरह के काम में किया जाता है। हिंदू धर्म में भगवान शिव पार्वती की पूजा के लिए बेल का उपयोग किया जाता है। अनेक लोग बेल का शरबत भी बहुत पसंद से पीते हैं। इसके अलावा भी बेल का इस्तेमाल कई कामों में किया जाता है। आयुर्वेद के अनुसार बेल के अनगिनत फायदे हैं, जिसके कारण औषधि के रूप इसका प्रयोग किया जाता है। बेल बहुत ही पुराना वृक्ष है। भारतीय ग्रंथों में इसे दिव्य वृक्ष कहा गया है। इस वृक्ष में लगे हुए पुराने पीले पड़े हुए फल 1 साल के बाद पुनः हरे हो जाते हैं। इसके पत्तों को तोड़कर रखेंगे तो 6 महीने तक ज्यों के त्यों बने रहते हैं। इस वृक्ष की छाया ठंडक देती है और स्वस्थ बनाती है। बेल का पेड़ मध्यम आकार और कांटों से युक्त होता है। इसके तने की छाल मुलायम, हल्के भूरे रंग से पीले रंग की होती है। नई शाखाएं हरे रंग की और टेढ़ी मेढ़ी होती हैं। इसका पत्ता हरे रंग का होता है और पत्तों के आगे का भाग नुकीला और सुगंधित होता है। इसके फूल हरे और सफेद रंग के होते हैं। इसके फल गोलाकार, अंडाकार, भूरे या पीले रंग के होते हैं। फल के छिलके कठोर और चिकने होते हैं। इसके बीज 10-15 के समूह में छोटे, सफेद एवं चिकने होते हैं। बेल के पेड़ में फूल और फलकाल फरवरी से जुलाई तक होता है। दोस्तों, देरी न करते हुए अब आइए जानते हैं इससे मिलने वाले आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। इसके औषधि लाभ बताने से पहले आपसे निवेदन है, कृपया वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। पहला, इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए सुबह खाली पेट बेलपत्र का सेवन करने से शरीर की इम्यूनिटी बूस्ट हो सकती है। दरअसल इसमें विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं, जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में मदद करते हैं। नियमित रूप से इसका सेवन करने से आप कई तरह की गंभीर बीमारियों और संक्रमण की चपेट में आने से बच सकते हैं। दूसरा, पाचन तंत्र को दुरुस्त रखने के लिए सुबह खाली पेट बेलपत्र का सेवन करने से पाचन तंत्र दुरुस्त रहता है। दरअसल इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में मौजूद होता है, जो पाचन क्रिया को बेहतर करने में मदद करता है। नियमित रूप से इसका सेवन करने से पेट में गैस, अपच, कब्ज और एसिडिटी जैसी पाचन संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। तीसरा, दिल को स्वस्थ रखने के लिए सुबह खाली पेट बेलपत्र का सेवन करने से दिल की सेहत में सुधार हो सकता है। दरअसल इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं, जो दिल को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। साथ ही यह हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट अटैक जैसी कई गंभीर बीमारियों के जोखिम को कम करने की मदद कर सकता है। इसके नियमित सेवन से हृदय रोगों के जोखिम को कम किया जा सकता है। चौथा, डायबिटीज होने पर सुबह खाली पेट बेलपत्र का सेवन डायबिटीज रोगियों के लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। दरअसल इसमें मौजूद फाइबर और अन्य पोषक तत्व ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद कर सकते हैं। नियमित रूप से सुबह खाली पेट इसका सेवन करने से ब्लड शुगर लेवल काफी हद तक कंट्रोल हो सकता है। पांचवां, मासिक धर्म के दर्द में होने पर कई महिलाओं को मासिक धर्म के लक्षणों के रूप में खराब और दर्दनाक ऐंठन का अनुभव होता है, और अमरूद के पत्तों का अर्क मासिक धर्म के दौरान होने वाले दर्द को कम करने में मदद कर सकता है। छठवां, स्कर्वी की रोकथाम के लिए विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। बेल फल विटामिन सी से भरपूर होता है, तो यह आपको स्कर्वी रोग से बचाता है। विटामिन सी के उच्च स्तर में होने के कारण यह माइक्रोबियल और वायरल संक्रमण से रक्षा करके कि लोगों की सुरक्षा, प्रतिरक्षा प्रणाली की ताकत और शक्ति बढ़ाता है। सातवां, बॉडी को ठंडक प्रदान करता है,
बेलपत्र रोज सुबह बेलपत्र खाने से शरीर को ठंडक मिलती है। दरअसल बेलपत्र की तासीर ठंडी होती है और ऐसे में अगर आप बेलपत्र का सेवन करेंगे तो इसे पूरे दिन आपका शरीर ठंडा बना रहेगा। खासकर गर्मियों में बेलपत्र का सेवन करना अधिक फायदेमंद होता है, लेकिन कई लोग बेलपत्र और बेल के शरबत पीकर गर्मी में ठंडक महसूस कर लेते हैं। ऐसे में अगर मुंह में छाले हो रहे हो तो रोज सुबह खाली पेट बेलपत्र का सेवन करने से मुंह के छाले भी ठीक हो जाते हैं, इसलिए बेलपत्र को चबाकर ही खाना बेहतर होता है। 8वां, सिर दर्द होने पर बेल की सूखी हुई जड़ को थोड़े जल के साथ गाढ़ा पीस लें। इसके पत्ते का पेस्ट बना लें। इसे मस्तक पर लेप करने से सिर दर्द से आराम मिलता है। एक कपड़े को बिल्व के पत्ते के रस में डुबोएं। यह पट्टी सिर पर रखने से सिर दर्द में लाभ होगा। 9वां, रतौंधी रोग होने पर 10 ग्राम ताजे बेल के पत्तों को 7 नग काली मिर्च के साथ पीस लें। इसे 100 मिली जल में छान लें। इसमें 25 ग्राम मिश्री या शक्कर मिलाकर सुबह शाम पिएं। रात में बेल के पत्ते को जल में भिगो दें। इस जल से सुबह आंखों को धोएं। 10 मिली बेल के पत्ते के रस, 6 ग्राम गाय का घी और 1 ग्राम कपूर को तांबे की कटोरी में इतना रगड़े कि काला सुरमा बन जाए। इसे आंखों में लगाएं। इसके साथ ही सुबह गौमूत्र से आंखों को धोएं। इससे लाभ होता है। 10वां, बहरापन दूर करने के लिए बेल के कोमल पत्तों को स्वस्थ गाय के मूत्र में पीस लें। इसमें 4 गुना तिल का तेल तथा 16 गुना बकरी का दूध मिलाकर धीमी आग में पकाएं। इसे रोज कानों में डालने से बहरापन, सनसनाहट, कानों में आवाज आना, कानों की खुश्की और खुजली आदि समस्याएं दूर होती हैं। 11वां, क्षय रोग या टीबी रोग होने पर बेल की जड़, अड़ूसा के पत्ते तथा नागाफनी और थुहर के पके सूखे हुए फल 4-4 भाग लें। इसके साथ ही सोंठ, काली मिर्च व पिप्पली 1-1 भाग लें। इन्हें कूट लें। इसके 20 ग्राम मिश्रण को लेकर आधा ली जल में पकाएं। जब पानी 1/4 रह जाए तो सुबह और शाम शहद के साथ सेवन कराने से टीबी रोग में लाभ होता है। 12वां, शरीर की जलन होने पर 20 ग्राम बेल के पत्ते को 500 मिली जल में 3 घंटे तक डुबोकर रखें। हर 2 घंटे पर 20-20 मिली यह जल पिलाएं। इससे शरीर की जलन ठीक होती है। छाती में जलन हो तो पत्तों को जल के साथ पीस छान लें। इसमें थोड़ी मिश्री मिलाकर दिन में 3 से 4 बार पिलाएं। 10 मिली बेल के पत्ते रस में काली मिर्च तथा सेंधा नमक 1-1 ग्राम मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करें। आग से जलने पर बेल के औषधीय गुण से फायदा कीटों के काटने पर या आग से जड़ने पर बेल के ताजे पत्तों के रस को बार बार लगाने से लाभ होता है। शरीर की बदबू दूर करने के लिए बेल का उपयोग बेल के पत्ते के रस को शरीर में लगाकर स्नान करने से शरीर की बदबू दूर होती है। सुबह खाली पेट बेलपत्र का सेवन कैसे करें? सुबह खाली पेट बेलपत्र का सेवन कई तरीकों से किया जा सकता है। आप बेलपत्र को धोकर सीधे चबाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप इसकी चाय या काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की छोटी सी जानकारी। यह जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट में बताएं और हाँ, यह वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही जानकारी। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद, जय आयुर्वेद।